तो हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। और आज डे 25 है 75 हार्ट चैलेंज का। और मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, मेरा पूरा गला बैठा हुआ है और मुझे फीवर है बहुत जोर से तेजों से रात से मुझे फीवर हो रखा है। और रात को मेरी बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो रही थी, मेरे को सांस नहीं लिया जा रहा था, इतना ज़्यादा खांसी जुकाम और एकदम से फीवर हो गया। फिर फीवर होने के बाद अभी मेरे को बहुत ज़्यादा एनर्जी डाउन लग रहा है, मेरा वर्कआउट करने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है। बट अभी हमारा चैलेंज चल रहा है 75 हार्ट डेज का, तो उसमें दोनों टाइम वर्कआउट करना ही है, नहीं तो आपका ये चैलेंज टूट जाएगा। तो मैंने सोचा चलो कोई नहीं, उठते हैं और पानी वानी पी के अपना जो योगा करते हैं वो योगा से शुरू करते हैं। फिर देखते हैं कि कितनी एनर्जी है, कितना कर पाऊंगी मैं। तो गाइस चलो हम स्टार्ट करते हैं अपना योगा और मिलते हैं आपसे। तो मैं योगा करने के लिए बैठ तो गई हूँ, बट मेरा मन नहीं हो रहा है बिल्कुल भी करने का, पता नहीं क्यों मुझे अच्छा नहीं लग रहा है कुछ भी। शायद फीवर की वजह से और जुकाम की वजह से इरिटेशन हो रही है बहुत ज़्यादा स्वेट हो रहा है मुझे। पर मैंने सोचा कि कर लेते हैं थोड़ा बहुत पर। तो गाइस वर्कआउट कंप्लीट हो गया है। वर्कआउट कंप्लीट होने के बाद अब मैं अपना पानी पूरा कर रही हूँ, जो सुबह सुबह 1 लीटर पूरा करना ही होता है। तो अभी मैंने वैसे गर्म पानी पिया है 1 गिलास पूरा बड़े वाला, कि मेरे गले में बहुत ज़्यादा दर्द है, मैं बोल ही नहीं पा रही हूँ कुछ भी। तो मुझे बहुत ज़्यादा अक्षर के साथ बोलना पड़ रहा है, काम के मारे बहुत ज़्यादा हेडेक हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, फीवर हो रखा है। इतनी मेहनत से बॉडी बनाओ और जब फीवर होता है और खांसी जुकाम होता है तो उसके चक्कर में 1-2 किलो वेट ऐसे ही गिर जाता है, क्योंकि कुछ खाने का मन नहीं करता, इरिटेशन होती है और भूख नहीं लगती है बिल्कुल भी। और ऐसा होता है बस कि आप सोते रहो या लेटे रहो, आप किसी से बात मत करो। और इसलिए आज मेरे को भी बहुत ज़्यादा लो लो फील हो रहा है। तो देखते हैं, बट मैं अपनी मील स्किप नहीं करूँगी, कोशिश करूँगी कि मैं अपनी मील कंटिन्यू करूँ, लंच ब्रेकफास्ट और डिनर। बस बनाने में मुझे थोड़ा आज बहुत ज़्यादा मौत आने वाली है। तो पूजा हो गई है, आज मैंने सूट पहना है। गाइज मैं निकल गई हूँ ऑफिस के लिए और अभी मैं 1-2 घंटा ऑफिस में बैठ के, तो गाइज मैं ऑफिस आ गई हूँ। ऑफिस आके और अभी चाय पी रही हूँ मैं, क्योंकि मेरे गले में बहुत ज़्यादा दर्द हो रखा है। तो मैंने अभी चाय बनवाई है अपने लिए कि थोड़ा सा आराम आए मुझे गले में, तो मैं बाकी के काम कर पाऊँ। अभी जिम का भी देखते हैं, जिम का कैसे करेंगे आज, स्किप तो करनी नहीं है जिम भी। तो मैं ऑफिस से आ गई हूँ। ऑफिस से आने के बाद मेरे को भूख लग रही है, तो मैंने सोचा कि अपने लिए फटाफट से लंच बनाया जाए। बट अभी मैं सोच रही हूँ कि जिम जाना है, तो जिम से पहले मैंने आलू बॉईल करने के लिए रखा है। आलू एयर फ्राई में हो रहे हैं अभी आलू, और उसके साथ 200 ग्राम दही। अब बॉईल आलू में लेंगे एक बाउल दही। दही डालने के बाद मैं इसमें डालूंगी नमक अपने हिसाब से डालना, चाट मसाला थोड़ा सा, लाल मिर्च डालूंगी टेस्ट के लिए। लो मेरे लिए, पता नहीं इसका टेस्ट कैसे आने वाला है, पर खा के देखते हैं। मैंने चटनी बनाई थी कल टमाटर की, तो थोड़ी सी टमाटर की चटनी है टेस्ट के लिए। गैस बन के हो गया ये रेडी, और इसका टेस्ट कुछ ऐसा आ रहा है। तो मैं इसे खा रही हूँ, देखते हैं कैसा टेस्ट है इसका। अच्छा है, टेस्टी है।
पीछे से धूप आ रही ना, तो कैमरा पकड़ने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो कल के सामान के लिए मैंने थोड़े से बर्तन लिए हैं पूजा के लिए नहीं, खाना बनाने के लिए। मैं आई हूँ मार्केट सामान लेने के लिए कल के फास्ट के लिए, और मैंने कुछ सामान लिया है, वो घर जाके दिखाऊंगी आपको। तो मिलते हैं घर पे। आज का दिन ज़्यादा ही बिजी था, कुछ बहुत ज़्यादा, और कल का भी दिन बहुत ज़्यादा बिजी होने वाला है, क्योंकि कल हमारे घर में मतलब पूजा है माता रानी की, अष्टमी है, तो हम कंचका खिलाएंगे। तो उसके लिए हम आई हूँ, जो रहेगा कल बच्चों के लिए। और खाना है अभी फटाफट से, खाना खाने के बाद कल मेरा फास्ट है। तो मिलते हैं गाइस। मैंने अपने डिनर में बनाया है आज आलू वाले चावल, और उसके साथ रहेगा दही, और फिर मैं सोते टाइम में 1 गिलास दूध पी लूँगी। तो आज का प्रोटीन हो जाएगा इंटेक्ट पूरी, क्योंकि मैंने आते ही जिम से आने के बाद एक स्कूप प्रोटीन शेक भी पी लिया था। और ये चावल बन के रेडी हो गए हैं, तो मैंने सर्व करती हूँ अपने लिए, क्योंकि मुझे खुद ही खाना है बस अकेले। तो मैं इसे मिलते हैं आपसे।